हेलो दोस्तों, हमारे इंस्टीट्यूट का नाम मल्टीटेक प्रोफेशनल इंस्टीट्यूट है। हमारा इंस्टीट्यूट पंजाब के लुधियाना सिटी में है। हमारे पास जो कोर्सेज अवेलेबल हैं उनमें सारे मैकेनिकल के कोर्स हैं। ये कोर्स उन बच्चों के लिए हैं जिन्होंने मैकेनिकल से आईटीआई कर रखी है, डिप्लोमा किया हुआ है या फिर बीटेक कर रखी है। इवन यहाँ तक कि अगर किसी बच्चे ने 10th पास कर रखी है तो वो भी ये सारे कोर्सेज कर सकता है। ये जो हमारे पास कोर्सेज हैं इनमें सीएनसी प्रोग्रामिंग, वीएमसी प्रोग्रामिंग, ऑटोकैड, 2D एंड 3D डिजाइनिंग के कोर्सेज, हाउस के डिजाइनिंग, जो भी है बाइक डिजाइनिंग, कार डिजाइनिंग, वो सारे कोर्सेज हम यहाँ पे करवाते हैं। अगर किसी ने भी डिजाइनिंग या सीएनसी प्रोग्रामिंग, अगर हम सीएनसी प्रोग्रामिंग की बात कहें तो आजकल सीएनसी प्रोग्रामिंग का बहुत ज़्यादा स्कोप है। आप सीएनसी प्रोग्रामिंग करके एज ए इंजीनियर किसी कंपनी में काम कर सकते हो। वहाँ पर आप एज ए प्रोग्रामर फुल टाइम और बाहर पार्ट टाइम भी काम कर सकते हो। इसमें आपका जो स्कोप होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। इवन यहाँ तक कि जो सैलरी रेंज है आपकी लैक्स में पहुँच जाती है। तो अगर किसी ने भी सीएनसी प्रोग्रामिंग, वीएमसी प्रोग्रामिंग या ऑटोकैड 2D 3D डिजाइनिंग का कोर्स करना हो तो हमसे ज़रूर कांटेक्ट करें। हमारा जो इंस्टीट्यूट है लुधियाना में प्रताप चौक के पास है, संगीत सिनेमा के पास। और हमारे जो नंबर्स हैं वो है 9888681852, 9888981852। आप हमें इन नंबर्स पे पहले कॉल करके डेमो क्लास के लिए भी विजिट कर सकते हो। थैंक यू सो मच।